खास हरियाणा देखने वाले भाई सारे दर्शकों ने सोनू वाली की राम राम। जो सिद्धू मूसेवाला का घर पे थे और SYL का बारे में जो बात करने के लिए हम आए थे तो ऑफ कैमरा बात हुई है, सारे के सारे जितने भी मिलने वाले थे सारे के सारे आए थे और इस बारे में मैंने भी मेरी बात रखी थी, सभी साथ में थे तो बाबा जी भी हमारे साथ में थे। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। तो जब SYL बारे बात करी थी तो उन्होंने क्या बोला है कि भाई जिस तरह से कॉन्ट्रोवर्सी फैलाई गई है, जिस तरह से भाईचारा का बारे में ख़राब करने वाली बात करी गई है, तो उसके बारे में क्या बताया जब मैंने क्वेश्चन करे थे? नहीं जी, वो समझण वाले ने गलत समझे आ। उन्होंने गाने दे विच कहा भी साडा जिहड़ा लाणा पंजाब अपना पंजाब हरियाणा हिमाचल साडा ये पंजाब चो कटिया होया सीगा, पहले पंजाब से काटा हुआ है, वो हमारे को वापस दे दो, यही बोलो उन्होंने और कुछ नहीं बोला। वो कहता हमारा लाणा दे दो, भी जो परिवार है साडे नाल बिछड़ गए वो साडे सानू दे दिओ, तो साडा कोई उहदे ने कोई ये गल कही नहीं उन्होंने गलत। बिल्कुल बिल्कुल। बहुत वधिया उन्होंने कहा भी जिहड़ा साडे तो पहला खो लिया साडे तो हरियाणा और हिमाचल वो सानू वापस दे दो। पानी का तो कोई मतलब नहीं, पानी दिल्ली नू नहीं देना, हरियाणे का तो कोई रौला ही नहीं भी दिल्ली नू असी पानी नहीं देंगे, भी जिहड़ी दिल्ली साडे नाल धक्का करदी है भी उहनू असी पानी नहीं देंगे। हरियाणे नाल तो कोई साडा भाईचारा आ प्यार इन्ना वधिया, जदों किसान मोर्चे दे उत्ते इन्ना साडा हरियाणे और राजस्थान दे नाल प्यार बनिया आ, तो हद तो बाद लोग समझ गए हरियाणे वाले भी ये सानू पार्टियां जिहड़ियां लड़ा के रखदियां ने, साडा बल्कि कोई झगड़ा नहीं किसी दे नाल, ठीक है ना जी। मूसे वाले ने क्लीयर कर दिता, पर कर कदों दिता ਉਹਦੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਤੇ ਜਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅੱਜ ਸ਼ਾਇਦ ਪਰਚਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਹ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਜੋ ਕੀਤਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵੰਡ ਜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਰਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਆਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ ਕਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਏ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਦਰਦ ਆ ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ, ਸਮੱਤ ਬਖਸ਼ੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਨ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਬਖਸ਼ੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਵੀ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਪਿਆਰ ਬਣਾਈ ਰੱਖਣ, ਅਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰੱਖੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਨੇ ਅਧੂਰੇ ਨੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਪੂਰੇ ਕਰ ਸਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਪ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਕਾਰਜ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰੇ ਕਰ ਸਕੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਐਡੀ ਦੂਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਆ। ਇੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ, ਮਿਲਣ ਆਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹਾਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਤੋ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਹਮਾਰਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਥਾ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਥੀ ਵੋ ਹੀ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਸਭੀ ਕੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨੇ ਖੁਦ ਵੋ ਲਾਈਨ ਨੇ ਖੁਦ ਬੋਲੀ ਹੈ ਕਿ ਪਗੜੀ ਨਾਲ ਪਗੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਖੈਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਟੋਪੀ ਵਾਲਿਆਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜੋ ਨੇਤਾ ਕੋ ਇਹ ਸਿੱਧੀ ਬਾਤ ਕਰੀ ਤੀ, ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਬਾਤੇਂ ਉਸਮੇਂ ਬੋਲੀ ਗਈ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਇਹ ਨੇਤਾ ਕੋ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਕੇ ਗਏ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਮੈਂ ਹੈ ਜੋ ਹਰਿਆਣਾ ਨੇ ਸਾਥ ਦਿਆ ਹੈ, ਤੋ ਉਸਕੇ ਬਗੈਰ ਤੋ ਸੰਭਵ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਥਾ ਜਿਤਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਬ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਕਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾਇਆ। ਔਰ ਪਾਣੀ ਕੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੋ ਖੁਦ ਬੋਲੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ, ਬਈ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਨਿਗਾ ਲੈ ਲਓ, ਹਰਿਆਣਾ ਕਾ ਹੱਕ ਹੈ ਤੋ ਉਹ ਤੋਂ ਲੈ ਲਓ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਜਿਸਕਾ ਹੱਕ ਹੈ ਉਹ ਤੋ ਲੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਹੈ ਨੇਤਾ ਕੇ ਸਾਥ ਮੈਂ, ਬਈ ਆਪ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਬਈ ਆਪਣਾ ਰੋਬ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਓ, ਤੋ ਆਪ ਕੋ ਕਹੀ ਗਈ ਹੈ ਸਾਰੀ ਕੀ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ, ਔਰ ਹਰਿਆਣਾ ਕੇ ਸਾਥ ਮੈਂ ਕਿਸੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕਾ ਕੋਈ ਡਿਸਪਿਊਟ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਕਿਸੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕੀ ਕੋਈ ਵੀ। ਮੈਂ ਵੀ ਹਰਿਆਣਾ ਸੇ ਹੂੰ ਜੀ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਘੋੜਾ ਖੜਾ ਟਰਾਲਾ, ਉਹ ਹਾਂਜੀ ਉਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਤੋ ਹਮ ਯਹਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਥੇ ਮਾਲ, ਮਾਨਸਾ ਮੈਂ ਕਲਕੱਤੇ ਸੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, तो यहाँ मिलने के लिए आए थे, दुख था अपने। अभी जब हम सवाल पूछ रहे थे तो आप वहाँ थे, तो मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। सरदार जी ने दिया, मैं भी दे रहा हूँ। जो मूसा वाले ने उसमें बोला ना, आप बोल रहे थे कॉन्ट्रोवर्सी, तो उसमें उन्होंने गलत कुछ नहीं बोला, मैं इतना पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, लेकिन आपके सवाल का जवाब बहुत अच्छे से दूंगा। उसमें ना मूसा वाले ने बोला भी मेरे हमारे जो बिछड़े हुए हैं ना भाई, उनको एक कर दो, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। जो हमारा हिमाचल बिखाड़ दिया आपने, बिखेर के गिरा दिया, हरियाणा गिरा दिया, दो टुकड़े कर दिए, तीन टुकड़े करे थे, हरियाणा पंजाब के, कुछ कश्मीर भी था उसमें, टुकड़े तो बहुत किए हुए हैं उन्होंने, तो टोपी वाले ने किए हैं वो, सरकारों ने किए हैं, किसी और ने तो किए नहीं, वो किसी हरियाणा वाले को नहीं बोला उन्होंने, क्योंकि हरियाणा में तो संस्था अपनी क्या बोलते हैं अपने हरियाणा में उसको लैंग्वेज में पगड़ी, हाँ भाईचारा, पगड़ी पगड़ी तो हरियाणा में सबसे आगे है, हाँ जी हाँ, राजस्थान में बांधी जाती है, अरे पंजाब में भी, हरियाणा में पगड़ी को तो पगड़ी वाले कोई पकड़ती हैं, ये पगड़ी वाले के पीछे पड़ती हैं, जाट होए तो जट होए, एक ही बात है, एक ही बात है, ठीक है ना। तो इसमें भाई साहब पता क्या है, एक बात मैं छोटी सी आप मीडिया के उससे माध्यम से मैं बोलूँगा,
भी जो भी था ना अभी इन्होंने कंट्रोवर्सी और चलाई हुई है बब्बू मान पे, तो बब्बू मान को बोल रहे हैं भी मूसा वाले ने उनको ऐसे बोल दिया, लेकिन नहीं बोला कुछ, वो कुछ नहीं बोला। तो उसमें पता क्या बोला था, वो बोल रहे थे भी रोक क्यों पड़े बब्बू मान साहब, वहाँ झंडा चढ़ा दिया था। मैं उसी अपने आंदोलन का ना हिस्सा हूँ, जब से शुरू हुआ था लास्ट तक जीत के चंदूनी साहब के साथ आए थे हम वहाँ, पूरा दिल्ली में रहे हैं 2 साल, ठीक है जी। मेरे ट्रैक्टर को आंदोलन में क्रांतिकारी का खिताब मिला है, मेरे गांव से अकेला ट्रैक्टर था, ठीक है सर। तो उसमें बब्बू मान ने जो बोला था ना झंडा चढ़ाने के लिए, मेरा पिताजी मर गए थे, मैं उस टाइम नहीं रोया, तो झंडा चढ़ाने पर रो पड़े वो, इसलिए रोए थे उनके दिल की भावना थी कि हम दो भाई एक हुए थे, लेकिन इन सरकारों ने एक पॉलिसी खेल के झंडा चढ़वा दिया वहाँ पे, तो इनको लड़ाने के लिए झंडा चढ़वाया गया था, इसीलिए बब्बू मान जी वहाँ रोए थे, ठीक है। बब्बू मान जी के दिल में जो बात थी ना वो उन्होंने किसी भावना के साथ प्रकट की थी, तो उसमें मूसावाला साहब ने उनको कुछ नहीं बोला उसमें, तो पता है जो बाहर नेता हैं या फिर कंट्रोवर्सी फैलाने वाले तत्व होते हैं वो सारे के सारे इस काम पर लगे रहते हैं, जबकि कभी डायरेक्टली मूसावाला ने नहीं किसी को बोलिया, कभी नहीं उसने डायरेक्टली बोले ना, बब्बू मान ने कभी बोले है किसी बारे में, लेकिन जो SYL के बारे में यहाँ पे बातचीत हुई है वो आपके सामने मैंने पूरी रख भी दी है, और उनती बिल्कुल बोल भी दिया है कि भी हाँ नहीं कर रहे हैं, हाँ वो टुपका इनको नहीं बोला गया ना, हरियाणा को बोला गया ना किसी को बोला गया, टुपका तो उनको मंत्रियों को बोला गया, दिल्ली धक्के से पानी लेके जा रही थी जिसका कोई हिस्सा नहीं है, तो उनको बोला गया, उसमें किसी को क्या एतराज है, हरियाणा वालों को एतराज नहीं, मैं भी नहीं, बिल्कुल इसमें बिल्कुल सिद्धू मूसेवाला के पिताजी ने बोल दिया है कि भाई हरियाणा का हक है वो तो लेंगे ही, इसमें कोई फर्क नहीं है, कोई शक नहीं है, लेकिन जो राजनेता है वो इसकी राजनीति पकाने के लिए और अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए धक्काशाही अगर करना चाहे दिल्ली वाले तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, तो वो चीज़ें हैं कि आप धक्का तो नहीं ले सकते हो, तो इस चीज़ के लिए उनकी बोल भी दिया है, सारी बातें होगी है, और जो कॉन्ट्रोवर्सी वाली बात है वो भाई साहब बिल्कुल बंद कर दो, और इस बारे में क्योंकि क्लियर कर दिया सिद्धू मूसेवाले के पिताजी ने कि भाई हरियाणा को बिल्कुल नहीं बोला गया, उसका हक है वो लेगा, और बिना हरियाणा के आंदोलन जीतना भी संभव नहीं था, क्योंकि धुर लेकर जाने वाले हरियाणा वाले थे और जिताने वाले भी हरियाणा वाले थे, तो इसके बगैर संभव नहीं हो सका था, तो बात बिल्कुल क्लियर कर दी है, क्योंकि इसकी ऑफिशियल स्टेटमेंट के बगैर मैं भी इस चीज़ की बिल्कुल नहीं मानूँ था कि इसके पीछे सच्चाई क्या है, लेकिन सच्चाई का बिल्कुल ही पर्दा उठा दिया भाई, सबके सामने आ गई है, क्योंकि जो साथ में थे सभी का मुँह तो यह बात आई है कि भाई हम वहाँ पे थे, ऑफिशियली क्वेश्चन आपन कराया था, ऑफिशियल जवाब दिया था, लेकिन सिक्योरिटी रीज़न की वजह से वहाँ पर कैमरा अलाउ नहीं था, सारी बातें हुई हैं और वही बातें आपके सामने मैंने रख दी है। अपनी जो राय है नीचे कमेंट बॉक्स में आप जरूर दी, और इस वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दियो, मिला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।